Assalamu alaikum and good morning to all of you students. How are you all? Hope so that you are good and fine by the grace of Almighty Allah subhanahu wa ta'ala. Myself, Ms. Averia Gohar, your science teacher. Before moving towards our today's lecture, I would like to ask you people that are you taking all the precautionary measures which are very mandatory for you people? And I hope that you are taking all the precautionary measures, and I am hoping that you are not going outside without any mandatory work and you are staying at your homes. Okay students, let's move over to today's lecture. So open your books, open page number 111. Okay, open page number 111 before moving towards the lecture. Take a recap of the previous lecture, that is we have read about the nervous system, and I hope that you have watched the video and you got the understanding well. Aapko samajh mein aa gaya hoga acche tarike se how your nervous system work and what is your neuron and what is your sensory nerve cell and motor nerve cells, and you have also seen what nerves is and how your nervous system work. I have given you a few questions. Maine aap logon ko kuch questions diye the which I have told you to find the answer of these questions by yourself. Aur maine aap logon se kaha tha ki iske answers ko bhi find out kijiyega. I hope so aapne work kiya hoga. Agar nahi kiya then tally the answers. Main aap logon se answer tally kar rahi hu. Answers dekh lijiye. Here your first question is, why must the body be coordinated? Body ko coordinated hona kyun zaruri hai? So that all organ system work together doing their job at the right time, taki aapki jo body system hai wo organized ho aur ek hi time par aur right time par work kare. Number 2, what is the nervous system made up of? Nervous system kis cheez se milkar bana hai? Nervous system is made up of the brain, spinal cord and nerves. Number 3, what is the central nervous system? Central nervous system kya hai? Central nervous system is made up of brain and spinal cord. Okay, why do you think the spinal cord runs down the middle of the backbone? Middle of the backbone ki kyun run karti hai? So it can be protected from damage, taki usse damage se mehfooz kiya ja sake. Number 5 question is, how are message carried along nerve cells? Nerve cells ke along message kaise jata hai? Messages are carried along the nerve cells by electrical signals or impulses. Impulses or electrical signals ki form mein jata hai. Name the two kind of nerve cells ke naam likhe. Motor nerve cells and sensory nerve cells. Where do they carry message to and from? Kahan se kahan message likhe jate hai? Aapke jo motor nerve cells hai wo message likhe jate hai, carry messages from central nervous system to the muscles, or sensory nerve cells aapke कैसे करते हैं, क्या करते हैं? कैरी मस इम्पल्सिस फ्रॉम सेंस रिसेप्टर टू द सेंट्रल नर्वस सिस्टम. ठीक है, ये हमने कल डिस्क्रिप्शन में पढ़ा था. डिटेल डिस्क्रिप्शन जब हम की थी मैंने आपको बताया था आपके सेंसरी नर्व सेल्स आपकी रिसेप्टर से आपके स्किन से या आपकी बॉडी से आपके ब्रेन तक मैसेज लेकर जाते हैं, और आपके मोटर नर्व सेल्स मैसेज ब्रेन से लेकर आते हैं वापस आपके पर्टिकुलर ऑर्गन तक, तो फिर आपका रिएक्शन होता है. ओके, हाउ आर नर्व सेल्स अडैप्टेड टू डू देयर जॉब? नर्व सेल कैसे अडॉप्ट किए गए कि वो अपनी जॉब को परफॉर्म कर सकें? दे आर लॉन्ग एंड थिन. लॉन्ग है और थिन होते हैं और फिजिबल होते हैं अपनी जॉब के लिए. व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन अ नर्व एंड न्यूरॉन? न्यूरॉन और नर्व में फर्क क्या है? न्यूरॉन इज अ सिंगल नर्व सेल व्हाइल नर्व इज अ बंडल ऑफ न्यूरॉन्स. बंडल ऑफ न्यूरॉन्स इज कॉल्ड नर्व, जबकि सिंगल क्या कहलाता है? न्यूरॉन कहलाता है. Suggest why a nerve cell has a fatty insulation around. The fatty insulation keeps impulses traveling along the correct pathway. Insulation की वजह से वो correct pathway पर signals transfer होते हैं, mix नहीं होते, एक दूसरे से jumble नहीं करते. Okay, these were the answers of the questions which I have given you to solve. These answers were present in your book as well. आप लोगों के book में present थे. एंड आई होप आप लोगों ने फाइंड आउट कर लिए होंगे. अगर कुछ मिस्टेक की है तो आई होप आपने करेक्शन कर ली होगी. आंसर रिटन फॉर्म में इसलिए नहीं दे रही कि आप लोग फिर अपनी कॉपी में नोट डाउन कर लेंगे, बट मैं आपको जब पीडीएफ में जो आंसर आपकी कॉपी में करने होंगे वो सेंड कर दूंगी, वो आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा.
आंसर डिस्कस इसलिए कर रही हूँ कि यू शुड नो अबाउट द आंसर्स एंड इट कंटेन जर्नल नॉलेज एज वेल. जर्नल नॉलेज के लिए भी बहुत ज्यादा क्रुशियल है, इम्पॉर्टेंट है. सो आई हैव डिस्कस एंड इट इज ऑल्सो प्रेजेंट इन योर बुक, सो आई हैव टू डिस्कस इट विथ यू. ओके, नाउ आई एम गोना स्टार्ट आवर टुडेज टॉपिक, दैट इज वॉलेंट्री एंड रिफ्लेक्स एक्शन. रिफ्लेक्स एक्शन और वॉलेंट्री एक्शन क्या होते हैं. आई एम गोना रीड, मैं रीडिंग करने लगी हूँ. सो वॉच योर बुक केयरफुली, अपने बुक्स को केयरफुली वॉच करें और मैं अंडरस्टैंडिंग करवाने लग रही हूँ. ट्राई टू अंडरस्टैंड. ओके, यू नीड टू थिंक व्हेन यू स्पीक. जब आप बोलते हैं आपको सोचने की जरूरत होती है. टू अ फ्रेंड, अपने फ्रेंड से. और राइट एन ईमेल. जब आप ईमेल लिखते हो तब भी आपको सोचने की जरूरत होती है. दीज आर कॉल्ड वॉलेंट्री एक्शन. वो एक्शंस जो आप सोच समझ के करते हो वो वॉलेंट्री एक्शंस कहलाते हैं. सम टाइम यू डू थिंग्स विदाउट थिंकिंग. बाज़ुकात आप चीजें करते हो, कोई भी काम करते हो बिना सोचे समझे. दीज आर कॉल्ड रिफ्लेक्स एक्शंस. वो एक्शंस क्या कहलाते हैं. रिफ्लेक्स एक्शंस कहलाते हैं. Sometimes called involuntary action, sometimes इन्हें reflex action को involuntary actions भी कहा जाता है. Why? Because reflex action are fast and save your body from injury. They are not under your conscious control. आपके conscious control में नहीं होते. Like अगर आपके हाथ को कोई गर्म चीज लग जाती है, फौरन से हाथ without any thinking अपना हाथ पीछे कर लेते हो. या फिर आपको कोई चीज लाइक अगर आप रोड क्रॉस करने लगे, फॉरन से बाइक जाए, आप एकदम से अचानक से पीछे हो जाते हो विदाउट एनी थिंकिंग. मीन्स दीज आर योर रिफ्लेक्स एक्शंस और इनवॉलेंट्री एक्शंस. वाइल आपकी जो, जैसे अगर दूर पेंसिल है, आपने पेंसिल उठानी है तो आप जाओगे और उठाकर लेकर आओगे. दिस इज योर वॉलेंट्री एक्शंस. मीन्स यू थिंक अबाउट दैट. आप उसके बारे में सोचते हो कि हाँ मैंने उठानी है, दूर गिरी है तो उसे मैं कैसे उठा सकता हूँ. यानी कि जो थिंकिंग से काम किया जाए वो आपके वॉलेंट्री एक्शन है. जो विदाउट थिंकिंग अचानक से जो हो जाते हैं, जैसे आपकी आईज का ब्लिंक करना, ठीक है, आंखें आप ब्लिंक करते हो, दिस इज इनवॉलेंट्री और रिफ्लेक्स एक्शन. ओके, द डायग्राम शोज व्हाट हैपेंस इफ यू एक्सीडेंटली टच अ हॉट प्लेट. डायग्राम आपको शो कर रही है, अगर आप एक्सीडेंटली किसी हॉट प्लेट, गर्म प्लेट को टच कर लें तो क्या होता है. द हॉट प्लेट इज द चेंज यू फील कॉल्ड द स्टिमुलस. जो हॉट प्लेट है आपकी, अगर जो आप हॉटनेस फील करते हो, गर्माइश फील करते हो, वो आपका क्या है, स्टिमुलस है. स्टिमुलस होगा तो आपके पेन रिसेप्टर्स हैं जो आपके स्किन में मौजूद हैं वो स्टिमुलेट होते हैं. वो स्टिमुलेट होंगे तो क्या होगा, इम्पल्स आर सेंट टू द स्पाइनल कॉर्ड अलोंग द फाइबर ऑफ अ सेंसरी नर्व. आपकी स्किन में सेंसरी नर्व सेल्स मौजूद होते हैं, वो रिसीव करेंगे और मैसेज लेकर जाएंगे. ठीक है, देखिए मैसेज जा रहा है. देन क्या होगा, अ रिले नर्व सेल्स इन द स्पाइनल कॉर्ड पासेस द मैसेज. जो स्पाइनल कॉर्ड में रिले नर्व सेल्स हैं वो ब्रेन तक मैसेज देंगे कि आपने, आपकी बॉडी ने किसी चीज को, हॉट चीज को टच किया है. इम्पल्सिस आर सेंड अलोंग द फाइबर ऑफ द मोटर नर्व सेल्स टू द मसल. देन ब्रेन से मैसेज आएगा और फाइबर मोटर नर्व सेल्स के थ्रू आपकी मसल्स तक पहुंचेगा. द मसल कॉन्ट्रैक्ट. मसल क्या हो गया, अचानक से कॉन्ट्रैक्ट होगी. एंड मूव योर हैंड अवे. आपकी, आपका जो हाथ होगा एकदम से पीछे हो जाएगा. दिस इज योर रिस्पॉन्स. कि आपका रिस्पॉन्स है किसके रिजल्ट में, स्टिमुलस के रिस्पॉन्स में. ठीक है, यानी कि ये चीज हुई उसके रिस्पॉन्स में आपने अपना हाथ पीछे कर लिया. ठीक है, दिस स्टिमुलस एंड योर रिस्पॉन्स इज योर इनवॉलेंट्री एक्शन, योर रिफ्लेक्स एक्शन. यानी कि बिना सोचे समझे फौरन. और ये इन अ जीफी, यानी कि चुटकियों में ये काम होता है और आप बिना सोचे समझे ये काम, ये एक्शन परफॉर्म करते हैं. ओके, नाउ सेम पेज नंबर 112. पासिंग द मैसेज बिटवीन नर्व सेल्स. नर्व सेल्स के दरमियान मैसेज कैसे पास होता है. प्रीवियस लेक्चर की वीडियो में आप लोगों ने देखा था साइनेप्स. ठीक है, साइनेप्स के थ्रू आपका मैसेज ट्रांसफर होता है एक नर्व सेल्स के जरिए दूसरे नर्व सेल्स में. नाउ आई एम गोना रीड कर लेते हैं और आपका कॉन्सेप्ट तो क्लियर है जो मैंने वीडियो अटैच की थी उसमें. Impulses travel from one nerve to another by a special link called synapse. Special link के जरिए impulse transfer होता है एक नर्व से दूसरे नर्व में, जिसे synapse कहते हैं. The branching end of one nerve cells lie very close to the cell body of another. एक का end होगा और दूसरे का cell body होगा. ठीक है, एक nerve cell का ending होगा और दूसरे का starting होगा cell body. Like here is a diagram.
इसकी अगर एंडिंग है तो दूसरे सेल की आपकी क्या होगी, बॉडी यहाँ मौजूद होगी, दोनों सेल सीक्वेंस से अरेंज होंगे, ठीक है। हाउ एवर दे डू नॉट एक्चुअली टच, लेकिन वो एक दूसरे को टच नहीं कर रहे होते। व्हेन एन इम्पल्स मूव अलोंग वन नर्व सेल इट रिलीजेस अ केमिकल दैट डिफ्यूजेस अक्रॉस द सिनेप्स एंड स्टिमुलेट द अदर नर्व सेल। देखिए यहां तक मैसेज पहुंचता है, तो यहां पहुंचने के बाद केमिकल रिलीज करता है, ये केमिकल दोनों नर्व सेल्स को आपस में बाउंड करते, ये केमिकल यहां से मूव करके दूसरे नर्व सेल के बॉडी तक पहुंचता है, ठीक है, और वो वहां से वहां मैसेज ट्रांसफर हो जाता है। वन नर्व सेल कैन हैव मैनी सिनेप्सिस, एक नर्व सेल्स के बहुत सारे सिनेप्सिस होते हैं विद अदर नर्व सेल, दूसरे नर्व सेल्स से, सो लॉट्स ऑफ कनेक्शंस कैन बी मेड, इसलिए बहुत सारे कनेक्शन बनते हैं। दिस इज वाई, यही वजह है, यू कैन रिस्पॉन्ड इन लॉट्स ऑफ वेज टू वन स्टिमुलस, आप एक स्टिमुलस के रिस्पॉन्स में बहुत डिफरेंट तरह से रिस्पॉन्ड करते हैं। अलॉन्ग विद मूविंग योर हैंड, अपने हैंड को मूव करने के साथ साथ फ्रॉम द हॉट प्लेट से यू माइट येल आउट, आप चिल्लाते भी हैं इन पेन, दर्द में, और इवन जम्प अप एंड डाउन, और ऊपर नीचे छलांगे लगाते हैं। देखिए एक सिनेप्स से ज्यादा बहुत सारे कनेक्शन होते हैं, तो आपकी जब आपको चोट लगती है आप चीखने रोने भी लग जाते हैं, शोर भी करने लग जाते हैं, उछलने भी लग जाते हैं, एक रिएक्शन नहीं होता, एक रिस्पॉन्स नहीं होता, जस्ट आपको एक स्टिमुलस मिला कि आपका हाथ चल गया, ठीक है, तो आप शोर भी करते हैं, चीखते भी हैं और उछलने भी लग जाते हैं और समटाइम रोने भी लग जाते हैं। ऑल ऑफ दिस सेक्शन नीड देयर ऑन मोटर नर्व सेल्स, ये तमाम एक्शंस को होने के लिए अपने मोटर नर्व सेल्स की जरूरत है टू कैरी द मैसेज, जो मैसेज लेकर आता है। हियर इज अ डायग्राम, लुक एट द डायग्राम, इनके हाथ को हॉट लग पैन वो लग गया, ठीक है, आपका जो यूटेंसिल है, आपका ये हाथ गर्म था, इनको लग गया। देखें एक टाइम में उन्होंने हाथ भी पीछे किया, दूसरे हाथ से उसको पकड़ा भी है, चला भी रही है, मीन्स एक स्टिमुलस है और रिस्पॉन्सेस तीन है, एक हाथ से दूसरे हाथ को पकड़ा है, हाथ पीछे भी किया, तीन से चार है और शी इज शाउटिंग। एग्जाम्पल ऑफ रिफ्लेक्स एक्शन के एग्जाम्पल, स्टिमुलस क्या है और उसके रिजल्ट में आप क्या कर रहे हैं। फ्लैश ऑफ ब्राइट लाइट, एकदम से ब्राइट रोशनी आपकी आंखों में जाती है। पीपल ऑफ आई गेट स्मॉलर, आपकी आंख के अंदर जो ब्लैक कलर का डॉट है वो स्मॉल हो जाता है। इंसेक्ट्स टचेस आईलेट, जैसे ही कोई भी इंसेक्ट या मक्खी वगैरह फ्लाई वगैरह आपकी आंख पर आकर बैठती है, आई ब्लिंक, आप आंख चपकते हैं, ठीक है। फूड गेट इन टू द विंड पाइप, अगर फूड आपकी विंड पाइप में चली जाए, गोज डाउन द रॉन्ग वे, यानी कि गलत तरीके से चली जाए, कफिंग, आप खांसना शुरू कर देते हो, यानी कि अचानक से आपको फूड जाके आपके हलक में लग जाए तो आप खांसना स्टार्ट कर देते हैं। हैंड टचेज अ लाइफ इलेक्ट्रिक वायर, इलेक्ट्रिक शॉक, आपकी जो बिजली की वायर है उसका अगर आपका हाथ लग जाए, आर्म मूव अवे क्विकली, आप फौरन से, जैसे ही आपको शॉक लगता है आप फौरन से हाथ पीछे खींचते हैं। यू आर हंग्री एंड स्मेल फूड, आप बहुत ज्यादा भूखे हैं और आपको फूड की यानी कि खाने की खुशबू आई है। स्लाइवा इन द माउथ, आपके मुंह में जिसे आप माउथ वाटर कहते हैं, मुंह में स्लाइवा आने लग जाता है, जिसे आप पानी आना कहते हैं, मुंह में पानी आना स्टार्ट हो जाता है। बॉडी गेट्स हॉट, आपकी बॉडी हॉट होती है, गर्म होती है, भागने की वजह से, जंपिंग करने की वजह से आपकी बॉडी गर्म होती है, तो आपको फौरन पसीना आना स्टार्ट हो जाता है। बॉडी गेट कोल्ड, आप ठंडे हो तो आपकी बॉडी में शिवरिंग होना स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। दीज वर स्टिमुलस, ये स्टिमुलस और ये आपका रिफ्लेक्स एक्शन है जो आप करते हैं, ठीक है। नाउ हियर इज द क्वेश्चंस, अगेन यू हैव टू फाइंड आउट द आंसर ऑफ दीज क्वेश्चन बाय योरसेल्फ। एंड नाउ नेक्स्ट कम टू द नेक्स्ट टॉपिक, दैट इज हार्मोन सिस्टम्स। हार्मोन्स बेसिकली क्या होते हैं, केमिकल मैसेंजर्स होते हैं, और आप कौन सीक्रेट करता है, ग्लैंड सीक्रेट करते हैं। नाउ आई एम गोना रीड, मैं रीडिंग करने लगी हूँ, वॉच केयरफुली एंड लिसन एज वेल। हार्मोन्स आर केमिकल मैसेंजर्स, मैसेंजर्स मीन पैगाम लेकर जाने वाले केमिकल मैसेंजर्स हैं, मेड इन स्पेशल ग्लैंड, स्पेशल ग्लैंड में बनते हैं, कॉल्ड एंडोक्राइन ग्लैंड, उनको एंड्रोक्लाइन ग्लैंड कहा जाता है। दीज कंट्रोल मोस्ट ऑफ द बॉडी फंक्शन, ये आपके ज्यादातर बॉडी फंक्शन को कंट्रोल करते हैं, लाइक ग्रोथ एंड मेटाबॉलिज्म, जैसे कि आपकी ग्रोथ और मेटाबॉलिज्म। दिस इज वाई, यही वजह है, द हार्मोन सिस्टम इज समटाइम कॉल्ड द एंड्रोक्राइन सिस्टम, यही वजह है एंड्रोक्राइन सिस्टम कहा जाता है हार्मोन के सिस्टम को, क्योंकि ये एंड्रोक्राइन ग्लैंड में बनते हैं, उसी से इसका नाम निकला है
endocrine system means to say, in other words, you can say that this is your gland system. Like the nervous system की तरह the hormone system coordinates the body. ये भी coordinate करते हैं body को, यानी कि properly और right time पर function करते हैं, मतलब right time पर आपकी body function करे, इस चीज को control करते हैं. But in different way, लेकिन इनका तरीका different है. A nerve impulse travel from brain or spinal cord to any muscle very quickly. आपकी जो nerve impulse है वो आपके स्पाइनल कॉर्ड से आपके ब्रेन तक बहुत तेजी से पहुंचती है. हार्मोन्स हाउएवर, जबकि हार्मोन्स, इसके बरक्स हार्मोन्स आर मोर जनरल, यानी कि स्लोली वर्क करते हैं. वंस रिलीज इनटू द ब्लड स्ट्रीम, ये कहाँ रिलीज होते हैं, आपके ब्लड में रिलीज होते हैं फ्रॉम द ग्लैंड, ग्लैंड से. हार्मोन्स ट्रेवल्स राउंड द बॉडी, पूरी बॉडी में जाता है अंटिल इट रीचेस द टारगेट ऑर्गन, यानी कि जिस ऑर्गन तक उसे पहुंचना होता है वहां तक पहुंचने से पहले वो ब्लड में मूव करता रहता है. टारगेट ऑर्गन्स आर दोज पार्ट, टारगेट ऑर्गन्स वो पार्ट हैं, वो हिस्से हैं बॉडी के, ऑफ द बॉडी डेट रेस्पॉन्ड टू अ पर्टिकुलर हार्मोन, जो एक पर्टिकुलर हार्मोन के रेस्पॉन्स में वर्क करते हैं. ठीक है, ये नहीं है कि आपके हार्मोन्स आपके पर्टिकुलर पार्ट पर नहीं पहुंच रहे, कहीं और जगह पहुंच रहे तो वो बॉडी पार्ट आपका रिस्पॉन्ड करना शुरू कर देगा. नो, आपके हार्मोन्स जब एक उससे रिलेटेड पार्ट तक पहुंचेंगे, उस ऑर्गन और उस पार्ट तक पहुंचेंगे तो ही रेस्पॉन्ड करेंगे, तभी आपकी बॉडी रेस्पॉन्ड करेगी. अदरवाइज वो आपकी ब्लड स्ट्रीम में चाहे घूमते रहे, किसी भी बॉडी पार्ट को अफेक्ट नहीं करते. देयर आर एडवांटेजेस ऑफ हैविंग अ स्लो कम्युनिकेशन सिस्टम इन द बॉडी. बॉडी में स्लो कम्युनिकेशन सिस्टम का एडवांटेज है, क्या एडवांटेज है, हार्मोन्स कैन बी रिलीज, हार्मोन रिलीज होते हैं इनटू द ब्लड स्ट्रीम, ब्लड स्ट्रीम में यानी कि आपके खून में ओवर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम, लंबे अरसे तक. दिस मीन, इसका मतलब है दैट चेंजेस दैट टेक अ लॉन्ग टाइम, आपकी बॉडी में चेंजेस होने में लंबा अरसा लगता है, सच एज ग्रोइंग. देखिए, आप एकदम से नहीं बढ़ जाते, आपकी बॉडी में आपके हार्मोन रिलीज होते रहते हैं, स्लोली वर्कआउट करता है आपके हार्मोन और आप बच्चा जो है बेबी से स्लोली ग्रो करता है. कैन बी केयरफुली कंट्रोल, और ये आराम से कंट्रोल किया जा सकता है. द लिवर टेक्स हार्मोन्स फ्रॉम द ब्लड, लिवर जो है वो ब्लड से हार्मोन लेता है. व्हेन दे आर नो लॉन्गर नीडेड, अगर उसकी ज्यादा ज्यादा अरसे तक जरूरत ना हो तो आपका ब्लड जो आपका लिवर है उस हार्मोन्स को लेकर खत्म करता है. हार्मोन सिस्टम, एंडोक्राइन ग्लैंड्स, हार्मोन रिलीज इन द ब्लड स्ट्रीम, देखें आपका सर्कुलेटरी सिस्टम में घूमता रहता है और उसके बाद जिस पार्ट में उसकी रिक्वायरमेंट है, मैनी पार्ट ऑफ द बॉडी रिस्पॉन्ड, ईजी हार्ट, लंग्स, लिवर, ब्लड वेसल्स, बोन्स, उस पर वर्कआउट करता है, वहां तक पहुंच जाता है. जबकि आपका नर्वस सिस्टम क्या करता है, डायरेक्टली आपका सेंस ऑर्गन आइज नोज से इम्पल्स ट्रेवल लॉन्ग सेंसरी नर्व्स, आपके सेंसरी नर्व्स से ट्रेवल करता हुआ नर्वस सिस्टम जाता है और स्ट्रेट फॉरवर्ड जिस बॉडी पार्ट, वन पार्ट ऑफ द बॉडी रिस्पॉन्ड, मसल और ग्लैंड, आपका बॉडी पार्ट रिस्पॉन्ड करता है, या तो मसल रिस्पॉन्ड करते हैं या ग्लैंड रिस्पॉन्ड करते हैं. देखें, ये स्ट्रेट पहुंच रहा है जबकि ये स्लोली पहले आपके ब्लड में रिलीज हो रहा है, पूरे ब्लड में रिवॉल्व मूव करता रहेगा, देन टारगेट ऑर्गन तक पहुंचेगा. ओके, नाउ ग्लैंड्स एंड हार्मोन्स, ग्लैंड्स और हार्मोन्स. एंडोक्राइन ग्लैंड्स आर लोकेटेड ऑल ओवर बॉडी, हमारे पूरी बॉडी में मौजूद होते हैं एंड प्रोड्यूस अ नंबर ऑफ डिफरेंट हार्मोन्स, और मुख्तलिफ हार्मोन्स प्रोड्यूस करते हैं विच अफेक्ट द बॉडी इन डिफरेंट वे, जो आपकी बॉडी को डिफरेंट तरीके से अफेक्ट करते हैं, यानी कि मुतासिर करते हैं. द पिट्यूटरी ग्लैंड इज समटाइम कॉल्ड द मास्टर ग्लैंड, पिट्यूटरी ग्लैंड आपके ब्रेन के पास, ब्रेन पे मौजूद होता है, जो आपकी जो मास्टर ग्लैंड कहलाता है, बिकॉज इट मेक्स हार्मोन्स विच कंट्रोल अदर ग्लैंड, क्योंकि पिट्यूटरी ग्लैंड वो हार्मोन रिलीज करता है जो आपके बाकी ग्लैंड को कंट्रोल करते हैं. द थायराइड ग्लैंड मेक अ हार्मोन दैट कंट्रोल केमिकल रिएक्शन इन द बॉडी, थायराइड ग्लैंड आपकी बॉडी में केमिकल रिएक्शन को कंट्रोल करते हैं. इफ अ चाइल्ड डज नॉट गेट एनफ ऑफ दिस हार्मोन ग्रोथ विल बी अफेक्टेड, अगर आपकी बॉडी प्रॉपर थायराइड ग्लैंड नहीं बना रही तो आपकी ग्रोथ अफेक्ट करेगी, आप कद नहीं निकलेगा. ठीक है, द पैंक्रियाज मेक इंसुलिन, पैंक्रियाज इंसुलिन बनाते हैं टू रेगुलेट ब्लड शुगर लेवल, ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करते हैं. अगर पैंक्रियाज इंसुलिन नहीं बनाएंगे तो आपको डायबिटीज हो जाएगी, जिसे शुगर की बीमारी कहते हैं. डायबिटिक डू नॉट मेक एनफ इंसुलिन, यानी कि इतनी इंसुलिन नहीं बनाते, सो द अमाउंट ऑफ शुगर इन देयर
ब्लड कैन वेरी अनकंट्रोलेबली, यानी कि उनके बॉडी में शुगर का लेवल कंट्रोल से निकल जाता है, जिसकी वजह से उन्हें डायबिटीज या शुगर का प्रॉब्लम हो जाता है. द एड्रीनल ग्लैंड लोकेटेड ऑन टॉप ऑफ द किडनी, एड्रीनल ग्लैंड आपकी किडनी के टॉप पर मौजूद होते हैं, मेक एड्रेनलिन, एड्रेनलिन बनाते हैं. एड्रेनलिन प्रिपेयर्स द बॉडी फॉर फाइटिंग और रनिंग अवे, फाइटिंग या रनिंग अवे यानी कि भागने के लिए, यानी कि आपके अंदर या तो डर पैदा करता है, ठीक है, या डरोगे तो भाग जाओगे, या फिर आपके अंदर ब्रेवनेस प्रोड्यूस करता है जिसकी वजह से आप फाइट करना स्टार्ट करते हो. इट डज दिस बाय स्पीडिंग अप द हार्ट बीट, जिसकी वजह से आपकी हार्ट बीट, देखिए आप डरते हो तो आपकी हार्ट बीट बढ़ जाती है और आपका ब्रीथिंग रेट भी बढ़ जाता है. तो आपके डर को और आपकी बहादुरी को कौन कंट्रोल करता है, आपके एड्रीनल ग्लैंड्स कंट्रोल करते हैं जो आपकी किडनी के टॉप पर मौजूद होते हैं. देखिए हियर इज अ डायग्राम, पिट्यूटरी ग्लैंड आपके ब्रेन में मौजूद है, थायराइड ग्लैंड आपके थ्रॉट के पास है, ठीक है, एंड देन पैंक्रियास आपके लिवर के पास है, एड्रीनल ग्लैंड आपकी किडनी के टॉप पर मौजूद होते हैं, ठीक है. हेयर वी एंडेड आर दिस टॉपिक, यहाँ अपना टॉपिक एंड करते हैं. हेयर इज ऑल्सो फ्यू क्वेश्चन विच इज गिवन एट द एंड ऑफ द टॉपिक, एंड टॉपिक के एंड में यहाँ पर भी कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं. यू हैव टू फाइंड आउट द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन बाई योर सेल्फ. इंशाल्लाह इन द नेक्स्ट वीडियो आई विल डिस्कस द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन. फर्स्ट आफ्टर दैट आई विल कंटिन्यू माई दिस न्यू टॉपिक ऑफ दिस चैप्टर. मैं इस चैप्टर का न्यू टॉपिक कंटिन्यू करूंगी, दैट इज ह्यूमन एक्सक्रीटरी सिस्टम, जो कि ह्यूमन एक्सक्रीटरी सिस्टम है. ओके स्टूडेंट, एंड होप सो कि आपको ये समझ में आ गया होगा हार्मोन सिस्टम और आपका नर्व सिस्टम किस तरह एक्शन और रिएक्शन आप परफॉर्म करते हैं, आपकी बॉडी किस तरह रिस्पॉन्ड करती है स्टिमुलस पर. इंशाल्लाह वी विल मीट इन नेक्स्ट लेक्चर विद न्यू टॉपिक. टिल देन अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा. फी अमान अल्लाह.